हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये हमारे पास टीवी आया है। इसमें वीडियो तो सही है, पिक्चर उच्चर सब कुछ आ रहा है, पर क्या ऑडियो नहीं आ रहा है। एक बार हम आपको चेक करके दिखाएंगे। देखिए, मैं इसको प्लग लगा लूँ। देखिए गाइस, हमारा टीवी बिल्कुल सही है फिलहाल में। अब हमारी ऑडियो नहीं आ रही है बस, और सब कुछ सही है। ये देखिए गाइस, मैं इसका रिमोट चला के दिखा देता हूँ आपको। आप सोचेंगे रिमोट से बंद कर रखी है, ठीक है गाइस। ये देखिए, इसका रिमोट है। देखिए फुल है, इसकी वॉल्यूम भी फुल कर रखा है, ठीक है गाइस। हमारी इस टीवी में बस यही दिक्कत है, बस इसमें ऑडियो नहीं आ रही है। ये देखिए, तो चलते हैं गाइस, हम सही करते हैं प्लेट की तरफ। मैं इसको प्लेट खोल लेता हूँ। तो फ्रेंड, मैंने इसकी प्लेट पीछे पीछे का ढक्कन खोल रखा है। गाइस, इसका मेन स्विच लगा के देखते हैं। ये इसकी मेन वायर है। मीटर की फोटो मुझे इधर आओ, स्पीकर इधर आओ। सर बोल रहा हूँ। ये देखिए गाइस, मैंने ये मीटर को 1000 वोल्ट पे डीसी पे सेट कर लिया है। और इसके हम 110 सप्लाई देखेंगे गाइस। ये देखिए फ्रेंड, हमारी सप्लाई ये ठीक है, ये भी ठीक है, ये भी ठीक है। ऑडियो की सप्लाई ठीक है गाइस, सप्लाई ठीक है हमारी, सब कुछ। अब देखते हैं गाइस, हमारी आईसी में तो कोई दिक्कत नहीं है। ये देखिए गाइस, इसमें हमारे आईसी पे वोल्टेज कम आ रहे हैं। तो आपका समय बर्बाद ना करते हुए दोस्तों, मैं एक बार ऑडियो वीडियो चेक करके देखता हूँ। रिसीवर लगा के एक बार फिर से चेक करूँगा। देखिए गाइस, हमारे वोल्टेज कम आ रहा है। सारी सप्लाई ठीक है गाइस। तो गाइस, इसकी आईसी वीक लग रही है मुझे। एक बार आईसी चेंज करके देखेंगे हम, उसके बाद बताएंगे सर। तो दोस्तों, ये सारी कंडीशन सब कुछ, हमारी सप्लाई ठीक है इसमें। 1 से 10 जो भी हमारी सप्लाई है, 1 से 10 वोल्ट सारी सप्लाई सही है। हमारा ये आईसी पे वोल्टेज नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब हमारी आईसी वीक है। इसको एक बार हम आईसी को चेंज करके देखेंगे, उसके बाद देखेंगे दोस्तों कि हमारी ऑडियो आती है कि नहीं आती है। ओके गाइस, मैं इसको फटाफट निकाल लेता हूँ। देखिए गाइस, इस आईसी का नंबर 203 है। और मैं एक नई आईसी डालता हूँ।
तो गाइस ये देखिए पुरानी वाली आईसी हमें 203, ये नई आईसी है। इसमें हम नई आईसी डाल के देखते हैं। मैं फटाफट इसमें डाल देता हूँ। इसको अच्छे से टाइट कर लें। सोल्डिंग कर दे रहा हूँ। ठीक है गाइस, हम एक बार इसको चेक करके देखते हैं कि हमारी टीवी सही हुई या नहीं। तो दोस्तों देखिए हमारी आईसी वॉल्यूम में ऑडियो आ चुकी है। मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ठीक है गाइस, अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें